إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال أحد القائل كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور إلى آخر الآيات والأحاديث فرادان إسلام تيجي اپنی بھائیوں محترم دوستوں اور قابل بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں ہماری اور آپ کی یہ زندگی جسے ہم اور آپ جی رہے ہیں یہ زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک موقع ہے ایک مدت ہے جو ادھار اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے یہ زندگی مختصر ہے محدود ہے ناپائیدار ہے دائمی نہیں ہے ابدی نہیں اس دنیا کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اسے مقصد بنا لیا جائے بلکہ دنیا اس لیے ہے یہ دنیا کی زندگی اس لیے ہے کہ ہم آخرت کی تیاری کریں یہ صبح و شام یہ لیل و نہار کی گردش یہ گھنٹے منٹ سیکنڈ جو گزر رہے ہیں یہ دراصل ہماری اور آپ کی زندگی کا حصہ ہے جو گزر رہا ہے ایک شام گزرتی ہے تو ہماری زندگی کا ایک دن کم ہو جاتا ہے دوسری شام گزرتی ہے ایک دن اور کم ہو جاتا ہے ایسے ہی یہ زندگی گزر رہی ہے آج عیسوی سال جسے کہا جاتا ہے جبکہ یہ عیسوی سال حقیقت میں نہیں ہے یہ دراصل رومی سال ہے یونانی سال ہے اسے بعد میں عیسائیوں نے اپنے طریقے سے اسے ڈھال کر کے عیسائی سال بنا لیا لیکن بہرحال جسے عیسائی سال کہا جاتا ہے یہ جنوری فروری کا جو سال ہے 12 مہینے آج اس کا نئے سال کا 2021 کا پہلا دن ایک تاریخ اور کل 2020 کا آخری دن گزرا ہے اس طور پر پچھلی شب رات کے 12 بجے سے یہ دن تبدیل ہو گیا اس سے پہلے کا جو لمحہ تھا وہ 2020 کا تھا اور 12 بجے کے بعد جو پہلا سیکنڈ لگا وہ عیسائی دنیا کے مطابق میرے بھائیوں میرے بزرگوں 2021 کا پہلا دن تھا اور وہاں سے اس کی شروعات ہو گئی یہ سال جا رہے ہیں نئے سال آ رہے ہیں مہینوں سے مل کر سال بنتا ہے اور سالوں کو اکٹھا کر دیا جائے تو ہماری اور آپ کی زندگی بن جائے گی مسئلہ یہ نہیں ہے کہ سال گزر گیا اس کی جانے پر افسوس کر لیا جائے مسئلہ یہ بھی نہیں ہے کہ آنے والا سال آ گیا اس کے لیے اس کی آمد پر جشن منا لیا جائے خوشی منا لی جائے یا بچوں کی پیدائش کی مناسبت پر آنے جانے کی مناسبت پر ہم خوشی منا لیں کہ ہمارا بچہ پچھلے سال ایک اتنے سال کا تھا اور اب اس کی عمر اتنی ہو گئی ہے ایک سال اضافہ ہو گیا ایک سال اس میں بڑھوتری ہو گئی ہے یہ کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ یہ تو زندگی کا نظام لکھوار بکارا نے زندگی کا نظام ایسے بھی بنایا ہے استخلاف کا نظام ایک نسل آئے گی دوسری نسل پہلی نسل چلی جائے گی نسلیں آتی جاتی رہیں گی قومیں آتی جاتی رہیں گی دنیا کے اندر افراد پیدا ہوتے رہیں گے اور موت کے گھاٹ اترتے رہیں گے دراصل مقصد جو ہے اس صبح شام کے جانے آنے سے وہ یہ ہے کہ ہم سبق حاصل کریں عبرت حاصل کریں نصیحت حاصل کریں اور یہ سوچیں کہ یہ صبح و شام کا آنا جانا ہمیں کیا پیغام دے رہا ہے ایک سال گزر گیا اس سے ہم نے کیا پایا کیا کھویا ہم نے کیا فائدہ حاصل کیا کیا نقصان حاصل کیا آنے والے سال کے لیے ہم نے کیا منصوبہ بنایا ہم نے کیا پلان کیا ہم نے کیا زندگی کے لیے ترتیب دیا کیا نظام بنایا ہم نے دراصل اس کی ترتیب کرنا اس کی پلاننگ کرنا یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے ورنہ یہ تو عام سی بات ہے آدم علیہ السلام سے انسانیت کی شروعات ہوئی اور یہ سلسلہ چل رہا ہے آدمی انسان دنیا میں پیدا ہوتے ہیں اور چلے جاتے ہیں ابھی پچھلے چند مہینوں سے
जो कोरोना के हालात गुजरे हैं और कोविड का वायरस पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया। मेरे भाइयों, न जाने कितने अज़्ज़ा, अकारी, दोस्त, अहबाब, किसी का बाप, किसी की माँ, किसी का बेटा, किसी की बेटी, किसी की बीवी, किसी का शौहर, न जाने कितने लोग बड़ी तेजी के साथ दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन क्या क्या ये दुनिया से चले जाना ये बड़ा मसला है? क्या ये मुसीबत है हमारे लिए? मेरे भाइयों, बिना शुबा ये मुसीबत हमारे लिए है, लेकिन मरने वाले के लिए मुसीबत नहीं है। मरने वाला अगर ईमान की हालत में मरा है, मरने वाला अगर अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के साथ जिंदगी गुजार रहा था और अल्लाह की रिजा के साथ दुनिया से गया है, तो ये उसके लिए मुसीबत नहीं है, बल्कि ये दुनिया मुसीबत थी उसके लिए, ये दुनिया कैदखाना थी उसके लिए। अब उस कैद से आजाद हो गया है और अब आखिरत की वसातों में चला गया है। और इंशाअल्लाह तबारक व तआला अपने ईमान के मुताबिक, अपने अमल सालेह के मुताबिक, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसका हश्र होगा और आखिरत में इंशाअल्लाह तबारक व तआला जन्नत की बेशुमार नेमतों से मालामाल होगा। तो असल मसला ये नहीं है कि लोग मौत के घाट उतर रहे हैं, साल गुजर रहे हैं, महीने गुजर रहे हैं और हम 2021 में कदम रख चुके हैं, ये कोई इशू नहीं है। असल जो मसला है वो ये है कि जिंदगी का जो निजाम है, जिंदगी का जो सबक है वो हम हासिल करें। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मुख्तसर वक्त में मुझे कुछ बातें आप हजरात से अर्ज करनी है और अल्लाह से दुआ करना है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे सबसे पहले जो बातें अर्ज करना चाहूंगा मैं, उन बातों पर सबसे पहले मुझे खुद अमल करने की तौफीक अता फरमाए और उन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। और उसी के साथ साथ अपने भाइयों के सामने, अपनी बहनों के सामने अल्लाह के कलाम की चंद आयात की रोशनी में और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की रोशनी में चंद बातें जो अर्ज करना है, अल्लाह तबारक व तआला सबों को उससे फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कुरान करीम की एक आयत करीमा मैंने आपके सामने पढ़ी, उस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया बनाने, हमारी और आपको पैदा करने, उसके बाद हमें और आपको मौत के घाट उतार देने और उसके बाद फिर दोबारा जिंदगी जो होगी बास बादल मौत, उसका पूरा मकसद वाज़ेह कर दिया है। पैदा होने, मरने का, मरने के बाद दोबारा जिंदा होने का जो निजाम अल्लाह तबारक व तआला ने कायम किया है, उसका खुलासा, उसका निचोड़ पेश कर दिया है। हमें सबक लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। जिसने जिंदगी पाई है उसे मौत के घाट उतरना है, जो पैदा हुआ है उसे मरना है। ये निजाम अल्लाह तबारक व तआला का, कोई नहीं बचेगा। कुल्लु मन अलैहा फ़ान वयबक़ा वजहु रब्बिका ज़िल जलाली वल इक्राम, मेरे भाइयों, सारे के सारे लोग मर जाएंगे, सब के सब उनके जमीन पर जो है पना हो जाएंगे। रब्बे ज़िल जलाल की ज़ाते गिरामी है जो तन्हा बाकी रहने वाली और ये बात समझ में आ गई कि जब सबको मौत का मजा चखना है तो मौत से पहले जिंदगी है, जिंदगी से पहले आदम था, आदम के बाद वजूद हुआ और वजूद के बाद अब फिर मौत होनी है, सबको मरना है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मामला क्या है आगे का वो समझना है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वइन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, और तुम क़ियामत के दिन, यानी गोया कि मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाओगे, अल्लाह के सामने पेशी होगी, अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर खड़ा होना होगा, हिसाब व किताब लिया जाएगा, सवाल के जवाब देने होंगे। जब तक सवाल के सही जवाब दे करके अपने आप को हम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के सवाल से छुटकारा नहीं हासिल कर लेंगे, हम अल्लाह के सामने से टल नहीं सकेंगे, हमारे कदम नहीं हट सकेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, हर एक को उसने किए का पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा, हर एक को पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा। नतीजा क्या होगा, अंजाम क्या होगा? अल्लाह फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा आनिन नारी वउदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। अब खुलासा जिंदगी का, मरने का, मरने के बाद दोबारा जिंदा होने का, यह है निचोड़, यह है खुलासा, यह है रिजल्ट। अल्लाह फरमाता, जिसे जहन्नम की आग से छुटकारा दे दिया गया, जहन्नम की आग से नजात दे दिया गया, बचा लिया गया, वउदखिलल जन्नत, और उसे जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फ़क़द फ़ाज़, तो हकीकत में वो कामयाब हो गया। यह है असल कामयाबी। ना दुनिया है, ना दौलत है, ना जिंदगी है, ना अस्बाब है, ना औलाद है, ना मेरे भाइयों माल है, ना मनसब है। जिंदगी की जो भी अस्बाब, ये जो अस्बाब है, जो आशाइश की चीजें हैं, ये कितना भी कम हो, कितना भी ज्यादा हो, किसी ने फाका करके जिंदगी गुजारा हो और किसी ने दौलत की रेल पेल भी जिंदगी
जिंदगी गुजारा हो, जिंदगी कैसे भी गुजरी हुई हो, इसे कोई सरोकार नहीं है, ये तो वक्ती जिंदगी है। अल्लाह ने फरमाया मताउल हयाती दुनिया, ये दुनियावी जिंदगी में जीने बसने के लिए थोड़ा सा सामान है कि हम जिएंगे, तो हमें खाना भी चाहिए, कपड़ा भी चाहिए, रहने के लिए घर भी चाहिए, जिंदगी गुजारने के लिए बीवी बच्चे और औलाद भी चाहिए, ये तो सामान है जिंदगी का। अल्लाह ताला ने निचोड़ क्या बयान फरमाया, अल्लाह ने फरमाया मताउल गुरूर, ये दुनियावी जिंदगी महज धोखे का सामान है, धोखे का सामान। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया, आयत करीमा मुकम्मल करके देखते हैं, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इसे जहन्नम से छुटकारा दे दिया गया, जन्नत जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फकत फाज, हकीकत में वही कामयाब हो गया। कामयाबी असल ये है कि आखिरत में कामयाबी मिल जाए, कामयाबी असल ये है कि जहन्नम से छुटकारा मिल जाए, जन्नत में दाखिला मिल जाए, दुनियावी जिंदगी कम ज्यादा ज्यादा कैसे भी गुजर जाए कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों। अल्लाह फरमाता है हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनियावी जिंदगी महज धोखे का सामान है, धोखे का सामान है, इसमें दिल न लगाओ, इसमें दिल न लगाओ, उतना ही जिंदगी के असबाब ढूंढो और तलाश करो जितने में हमारी और आपकी जिंदगी एतदाल के साथ गुजर जाए, वो भी हलाल की जिंदगी गुजारे, हलाल में भी इतना ज्यादा अपना वक्त ना लगाएं, इतना ज्यादा उसके पीछे ना भागें कि अल्लाह तबारक व तआला की फराइज वाजिबात में कोताही होने लगे, अल्लाह तबारक व तआला के दीन को फरामोश कर दें, हम गफलत के शिकार हो जाएं। इतना में हलाल में भी जिंदगी नहीं गुजारना है बल्कि एतदाल के साथ जिंदगी गुजारना है। असल मकसद क्या है, अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमा दिया है वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह ने साफ फरमा दिया इबादत के लिए पैदा किया है सबको, और ये भी साथ साथ में बयान फरमा दिया कि कोई और मकसद हमारी और आपकी जिंदगी में नहीं आना चाहिए। अल्लाह ने आगे वाली आयत में क्या फरमाया, अल्लाह ने फरमाया मा उरीदु मिनहुम मिर रिज़्किन वमा उरीदु अन युत्इमून, मैं इनसे कोई रोजी नहीं चाहता और मैं ये भी नहीं चाहता कि मुझे खिलाए, मैं रोजी नहीं चाहता, मैं ये भी नहीं चाहता कि मुझे खिलाए। अल्लाह तबारक फरमाता है इन्नल्लाहु हुवर रज़्ज़ाकु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन, अल्लाह तबारक बहुत बड़ा रोजी देने वाला है और बहुत ज्यादा ताकतवर है, बहुत ज्यादा कुव्वत वाला है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, जिंदगी का सबक यही है कि जिंदगी से आखिरत की तैयारी करें, इस जिंदगी से आखिरत को बनाएं। जिंदगी मकसद नहीं है, जिंदगी हदफ नहीं है, ये दुनियावी जिंदगी टारगेट नहीं है, बल्कि जिंदगी दुनियावी जिंदगी एक सबब है, एक वसीला है, एक जरिया है, एक रास्ता है जहां से एक मुसाफिर चलता है और चल करके अपनी मंजिल को पहुंच जाता है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस हमारे सामने होनी चाहिए। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जाअनी जिब्रील, जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे पास तशरीफ लाए, मेरे पास आए और उन्होंने फरमाया, मुझसे कहा या मुहम्मद, ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐश्मा शिक्ता फइन्नका मैत, ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको जितनी जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला दे रहा है उतनी जिंदगी आप जी लीजिए, जितनी जिंदगी मिल रही है उतना जी लीजिए, फइन्नका मैत, क्योंकि ये तो तय है कि आपकी मौत आनी है, जिंदगी जितनी भी है गनीमत समझ लीजिए उसे, वरना मौत तो आनी है आपको। और क्या फरमाया वाहबिब मन शिक्ता फइन्नका मुफारिकु, और जिससे मोहब्बत तुम्हें करना है, तुम्हारे ऐसा है, अकारिब है, दोस्त अहबाब है, अहले ईमान है, मोहब्बत कर लीजिए इनसे, इन महबूबों से भी एक दिन तुम्हारा रिश्ता टूट जाएगा, मौत जुदा कर देगी और तुम उसे अलग थलग हो जाओगे। और क्या फरमाया, और फरमाया अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जिब्रील ने मुझे समझा दिया, वह अमल माशिता, अमल कर लीजिए जो भी अमल आपको करना है, फइन्नका मजज़ीयुन बिही, क्योंकि आपको आपके अमल का क़यामत के दिन बदला मिलने वाला है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, सबक है कि जिंदगी जितना मिली है हमें ये गनीमत है हमारे लिए, हमें गनीमत समझना चाहिए, इससे हमें आखिरत की तैयारी करना चाहिए। मेरे सामने आपके सामने मेरे भाइयों अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी भी है, आपकी सीरत भी है, या आपने जिंदगी में क्या फरमाया था, आपने फरमाया था माली वली दुनिया, माली वली दुनिया, मेरा दुनिया से कितना ताल्लुक है, कितना ताल्लुक है, मुझे दुनिया से कितना लेना देना है, मुझे दुनिया से क्या हासिल करना है, मा अना इल्ला काबिद राकिबिन इस्तदल्ल तहत शजरतिन थुम्मा रहा व तरका, अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरा मामला तो ऐसे ही है जैसे एक मुसाफिर हो जो रास्ता तय कर रहा हो, मंजिल की तरफ चल रहा हो, अपने घर तक जाने के लिए कोई रास्ता अख्तियार कर लिया हो, और उसके बाद रास्ता चलते चलते धूप की शिद्दत से थक गया हो, पसीने में शराबोर हो गया हो, भूख की प्यास की हाजत हो गई हो, इस माहौल में
थोड़ी देर के लिए किसी साये के नीचे आराम कर ले, एक दरख्त का साया उसे मिले और उसके नीचे वो आराम कर ले। आराम करने के बाद, थोड़ी देर आराम करने के बाद, फिर उठे और अपनी मंजिल की तरफ चल पड़े, साये को छोड़ दे, क्योंकि वो साया टारगेट नहीं था। थोड़ी देर के लिए आराम जो मिला है वो मकसद नहीं था, वो गर्ज़ ग़ायत नहीं थी। ऐसे ही मिसाल है दुनिया की मेरे सामने। अल्लाह के नबी ने सबक दे दिया, ये दुनिया उस मुसाफिर के थोड़े से साये के बराबर है, थोड़े से आराम के बराबर है, जो रास्ता चलते चलते धूप की शिद्दत में आराम करने के लिए वो लेट जाता है, बैठ जाता है, आराम कर लेता है, सवारी को भी किनारे खड़ा कर देता है ताकि सवारी को भी राहत मिल जाए। मेरे भाइयों, सवार भी थक चुका है, सवारी भी थक चुकी है, इसलिए थोड़ा सा आराम जो करता है वही मिसाल इस दुनियावी जिंदगी की है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आज हमारी और आपकी जिंदगियों के अंदर बहुत सारे इर्तिबातात हैं, बहुत सारे इर्तिबातात हैं, हमारे अज़्ज़ा हैं, अकारीब हैं, माल है, दौलत है, रोजी है, कारोबार है, बिजनेस है, व्यापार, सब कुछ जुड़ा हुआ है। मैं आपके सामने सही मुस्लिम की और मुसनद अहमद बिन हंबल वगैरह की एक रिवायत पेश करना चाहता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हमेशा इस हदीस को अपने दिल में सजाने की तौफीक अता फरमाए, अपने ज़हन और दिमाग में रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत उम्मे हबीबा बिन्ते अबू सुफयान रज़ी अल्लाहु तआला अन्हुमा, रिवायत है हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, उम्मे हबीबा से रिवायत करते हुए उम्मे हबीबा बयान करती हैं कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, सुनो गौर से, सबक है, बार बार सुनने की जरूरत है, बार बार जानने की जरूरत है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सामने उम्मे हबीबा ने दुआ करते हुए क्या कहा, दुआ करते हुए कहा, अल्लाहुम्मा अमतिअनी बिज़ौजी रसूलिल्लाह, अल्लाहुम्मा अमतिअनी बिज़ौजी रसूलिल्लाह व बि अबी अबी सुफयान व बि अखी मुआविया इब्न अबी सुफयान रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा ने दुआ करते हुए कहा था, दुआ करते हुए कहा, क्या कहा, ऐ अल्लाह तबारक व तआला मुझे अपने शौहर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से लुत्फ उठाने की तौफीक अता फरमा, यानी ऐ अल्लाह तबारक व तआला मेरे शौहर को जिंदगी अता फरमा, मैं भी जिंदा हूं तो मेरे शौहर भी जिंदा रहे, ऐसा ना हो कि मेरे जीते जी मेरे शौहर मोहम्मद रसूलुल्लाह की वफात हो जाए और मैं उनके बगैर कैसे जिंदगी जी पाऊंगी, वो मेरे महबूब शौहर हैं, मेरे नबी हैं और मेरा सब कुछ है, इसलिए अल्लाह तो मुझे मेरे शौहर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से जिंदगी की लज्जत अता फरमा, जिंदगी को सुकून से चैन से जीने की तौफीक अता फरमा, दुआ फरमाई और अल्लाह तबारक व तआला मुझे अपने बाप हजरत अबू सुफयान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए से लुत्फ उठाने की तौफीक अता फरमा, इस दुनिया में वो जिंदा रहे, मैं जिंदा हूँ, वो भी जिंदा रहे, ताकि मुझे कोई गम लाहिर ना हो, उनके मेरे जीते जी मेरे बाप की वफात ना हो जाए, मैं अपने बाप को अपने से कैसे जुदा कर सकती हूँ, उनके बगैर मैं जिंदगी कैसे जी सकती हूँ, ये इत्तेबाकात है हमारी और आपकी जिंदगी में। ऐसे ही क्या कहा, और ऐ अल्लाह तबारक व तआला मुझे अपने भाई अबू मेरे भाई अल्लाह अकबर मुआविया बिन अबू सुफयान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अंतिअनी मुझे जिंदगी का लुत्फ अता फरमा, जिंदगी की लज्जत अता फरमा मेरे भाई मुआविया बिन अबू सुफयान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए से ये दुआ फरमाई। जाहिर सी बात है मेरे भाइयों, इस हमारी और आपकी जिंदगी में ये अज़्ज़ा अक़ारिब रिश्ते नाते बड़ी अहमियत रखते हैं और ये दुनियावी जिंदगी की लज्जत है, दुनियावी जिंदगी का मजा है इसके अंदर, लेकिन उसके बावजूद इसमें कोई शक नहीं है कि ये दुआ करना गलत नहीं है, लेकिन उम्मुल मोमिनीन ने दुआ में यही तीन बातें कही, मेरे शौहर, मेरे बाप, मेरे भाई, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे थे। आपने सुना उम्मुल मोमिनीन ने क्या दुआ फरमाई, आपने मुखातब करके फरमाया, मादा सअलतिल्ला, ए उम्मे हबीबा तुमने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की है, जरा मुझे बताओ, सोचो तो सही कि तुमने अल्लाह से क्या मांगा है, तुमने शौहर मांगा है, तुमने बाप मांगा है, तुमने भाई मांगा है अल्लाह तबारक व तआला से, सवाल यह है कि तुमने जो मांगा है उस सवाल की क्या हैसियत है, क्या कहा, लक़द सअलतिल्लाह लिआजालिन मज़रूबा व अय्यामिन मअदूदा व अरज़ाक़िन मक़सूमा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुमने जो अल्लाह तबारक व तआला से मांगा है, सवाल किया है, वो क्या है, लिआजालिन मज़रूबा, ऐसे टाइम टेबल का सवाल किया है, ऐसी मुद्दत का, पीरियड का सवाल किया है, टाइम का, जो टाइम लिमिटेड है, तयशुदा है, फिक्स किया हुआ है, उसमें कोई चेंजिंग होने वाली नहीं है,
जाहिर है कि जो मुद्दत जो जिंदगी अल्लाह तबारक तआला ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई है उसमें एक सेकंड में एक सेकंड का ना इजाफा हो सकता है ना उसमें एक सेकंड की कमी हो सकती है। तय है जिंदगी कितनी मुद्दत रहेगी, कितने घंटे मिनट सेकंड सब तय तमाम है। वह अय्याम मअदूदा, और मेरे भाइयों गिने हुए काउंटेड दिनों का तुमने सवाल किया है, किन दिन गिने हुए हैं, जितने दिन ये जिंदा रहेंगे सब गिना हुआ है, तुमने इसका सवाल किया है। वह अरज़ाकिन मक़सूमा, और ऐसी रोजी का सवाल किया है जो रोजी डिवाइडेड तकसीम की हुई है। अल्लाह तबारक तआला ने सबकी रोजियां लिख दी है, कोई भी अपनी रोजी खाए बगैर दुनिया से नहीं जाएगा, जिसकी रोजी जितनी लिखी हुई है एक एक दाना जब तक उसके जिस्म में चला नहीं जाएगा तब तक वो दुनिया से मरना भी चाहेगा तो उसकी मौत नहीं आएगी। अल्लाह के नबी ने फरमाया था जैसे इंसान को उसकी मौत तलाश करती है ऐसे ही इंसान को उसकी रोजी तलाश करती है, जब तक उसकी रोजी उसको मुकम्मल नहीं मिल जाएगी तब तक उसकी मौत भी नहीं आ सकती है। मेरे भाइयों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ने फरमाया ये जो तुमने सवाल किया है ये सारे सवाल ऐसे हैं जिसमें ना तो अल्लाह तबारक तआला कोई चीज वक्त से पहले कर सकता है और ना किसी चीज को वक्त से डिले कर सकता है, सब तय तमाम है, सब फाइनल है, सब फिक्स किया हुआ है। इसलिए तुम्हें ये मांग के क्या मिलेगा, तुम्हारे पाप मेरे भाइयों अबू सुफियान उतना ही जिंदा रहेंगे जितना लिखा हुआ है, तुम्हारे नबी उतने ही जिंदा रहेंगे शौहर जितना अल्लाह ने लिखा हुआ है, तुम्हारे भाई उतने ही जिंदा रहेंगे जितना तुम्हारे लिए तुम्हारे भाई की जिंदगी अल्लाह तबारक तआला ने लिखी है। इसलिए ये दुनियावी जिंदगी का सिर्फ सवाल मत करो, ये दुनिया की लज्जत सिर्फ सिर्फ न मांगो, क्योंकि ये टारगेट नहीं होना चाहिए, ये तुम्हारा हदफ नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी ने सबक सिखाया, मकसद बताया जिंदगी का, आखिरत मकसद है आखिरत। अल्लाह के नबी ने फरमाया वलौ सअल्तिल्लाह अन युईज़की मिन अज़ाबिन फिन्नार व अज़ाबिन फिल्क़ब्र लकान खैरन व अफ़ल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्मुल मोमिनीन की से मुखातब करते हुए फरमाया ऐ उम्मे हबीबा अगर तुमने ये सब न मांग करके अल्लाह तबारक व तआला से ये सवाल किया होता कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें कब्र के अज़ाब से नजात दे दे और तुम्हें आखिरत के अज़ाब से जहन्नम के अज़ाब से पनाह दे दे तो ये सवाल बहुत बेहतर होता, बड़ा अफजल होता। तो मेरे भाई सबक क्या है, इसके अंदर पैगाम क्या है? पैगाम यह है कि जिंदगी हदफ नहीं है, ये टारगेट नहीं है, ये साल गुजरते हैं गुजरने दो, मकसद यह है कि हम इस सेकंड में क्या फायदा उठाते हैं, इस घंटे में क्या फायदा उठाते हैं, इसका मुहासबा करें, इसका जायजा लें, इसे चेक करके देखें, ऐसा ना हो कि हमारी जिंदगी गलत चल रही हो, अल्लाह की नाराजगी के रास्ते पर चल रही हो और हम मस्त मगन हो। हमें इसकी फिक्र करने की जरूरत है। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, ईमान वालों अल्लाह तबारक तआला से डरो और हर नफ्स को चाहिए कि वो अपना जायदाद ले, अपना गिरेबान में झांक करके देखे। मेरे भाइयों गौर करें, सोचे, देखे, मा क़द्दमत लिग़द कि कल क़यामत के दिन के लिए उसने क्या भेजा है, उसकी जिंदगी कहां चल रही है, कितना अल्लाह की रिजा, कितना अल्लाह की नाराजगी, कितना तौहीद, कितना सुन्नत, कितना शिर्क, कितना बिदअत, कितना हलाल, कितना हराम, कितना गुनाह, कितना रिजामंदी के काम, ये सब जायजा लेने की जरूरत है। मेरे भाइयों अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया था, अल्लाह के नबी ने फरमाया था ला तज़ूरु क़दमा अब्दिन यौमल क़ियामति अर्रबिही हत्ता युसअला अन खमसिन, आदमी के कदम अल्लाह तबारक तआला के सामने से उस वक्त तक क़यामत के दिन नहीं टल सकेंगे जब तक उसे पांच सवाल न कर लिया जाए। अन उमरिही फीमा अफना व अन शबाबिही फीमा अबला व अन मालिही मिन अय्न इक्तसबहु फीमा अनफ़क़ा व अन इल्मिही फमाज़ा अमिला बिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पांच सवाल का जवाब तब तक बंदा नहीं देगा तब तक उसे छुट्टी नहीं मिलेगी, उसे आज़ादी नहीं मिलेगी, उसका पैर अल्लाह के सामने से हट नहीं सकेगा। अन उमरिही फीमा अफना, उसकी उम्र के बारे में सवाल किया जाएगा, उम्र पूरी कहां लगा दिया, पूरी उम्र कहां लगा दिया उसने, अल्लाह तबारक तआला पूछेगा यही उम्र है, यही साल जो गुजर रहा है, यही हमारी जिंदगी है, यही हमारी उम्र है, अल्लाह पूछेगा तुम्हें इतनी लंबी उम्र हमने दिया था, तुमने कितना सबक सीखा, अपने आप की इस्लाह किया कि नहीं किया, अल्लाह की रिजागंदी को ढूंढा कि नहीं ढूंढा, आखिरत में क्या तैयारी करके आए हो। मेरे भाई अल्लाह तबारक तआला पूछे वान शबाबी, और जवानी के बारे में अल्लाह तबारक तआला पूछेगा जवानी तुमने कहां भूला दी, बड़ी कीमती चीज है जवानी, कहां तुमने इसे भुलाया, कहां कमजोर किया, कहां जाये कर दिया। और अल्लाह के नबी ने फरमाया माल के बारे में दो सवाल किया जाएगा,
दो सवाल, वह अनमाल ही मीना इनकसबा वह फीमान का, माल के बारे में सवाल होगा, माल का कहां से कमाया और कहां खर्च किया, ये दो सवाल किए जाएंगे। कमाया हलाल का, खर्च हराम में किया तो भी कोई फायदा नहीं है, कमाया हराम का लेकिन हलाल में खर्च किया, मस्जिद मदरसे दीन दावत में खर्च किया तो भी फायदा नहीं है, कमाई हलाल की रास्ता हलाल का खर्च करने में होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, और ये बड़ा अहम मसला है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, लिकुल्लि कौमिन फितना लिकुल्लि उम्मतिन फितना व फितनतु उम्मतिल माल, हर उम्मत का एक फितना है, हर उम्मत का एक फितना है, मेरी उम्मत का फितना माल है, हर उम्मत आजमाई जाती है किसी न किसी मसले में, मेरी उम्मत की आजमाइश माल के जरिए से होगी, इसलिए माल के बारे में बहुत ज्यादा डरने की जरूरत है। अल्लाह ताला हमें इसमें बहुत ज्यादा फिक्र करने की तौफीक अता फरमाए, और इंसान को अल्लाह ने जो इल्म अता फरमाया है उस इल्म के मुताबिक कितना अमल किया। मेरे भाइयों बहुत सारी बातें, सबक ये पैगाम ये, आज साल की शुरुआत हो रही है, अल्लाह तबारक व तआला हमें आज ही से ये अज़्म करने की तौफीक अता फरमाए, ये तय करने की तौफीक अता फरमाए, ये कस्त करने की तौफीक अता फरमाए कि आज से ही हम एक एक दिन का मुहासबा करेंगे, अपने एक एक दिन का जायजा लेंगे और नापेंगे, उसे वजन करेंगे, उसे तौल करके देखेंगे, रात जब होगी तो दिन का जायजा लेंगे, 24 घंटे में कितना अल्लाह के लिए किया, कितना अपने नफ्स के खिलाफ कर दिया, ये जायजा लेंगे। ये हमारी जिम्मेदारी है मेरे भाइयों, हासिबू अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासबू, अपना हिसाब लो क़ब्ल इसके कि क़यामत के दिन तुम्हारा हिसाब लिया जाए, वज़ीनू अनफुसकुम क़ब्ल अन तुज़नू, और अपने आप को तौल करके देखो, अपने आमाल को तौल करके देखो, वजन करके देखो, क़ब्ल इसके कि क़यामत के दिन मीज़ान अदल में तुम्हारे आमाल को तौला जाए। मेरे भाइयों बहुत सारी बातें हैं, अल्लाह से दुआ करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको अपने नफ्स का मुहासबा करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल हमें और आपको अपने एक एक घंटे मिनट सेकंड का मुहासबा करने जायजा लेने की तौफीक अता फरमाए। जिंदगियां बहुत कीमती हैं, मरने के बाद के लिए तैयारी करने में इसे इस्तेमाल कर लो, इस नापायदार जिंदगी में उसे न लगाओ, अल्लाह मुझे सबसे पहले इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, फिर अपने भाइयों को भी अल्लाह से दुआ करता हूँ कि उन्हें अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों नए साल के आगाज में मुहासबा होना चाहिए, जो गुजर गया है उसका चेक करके देखो कि एक साल पूरा हमने कैसे गुजारा है, उसके हिसाब से आगे आने वाले साल के मेरे भाइयों उसका मंसूबा तैयार करो, उसकी तकदीर करो, उसकी प्लानिंग करो, अगर गुनाह हुए हैं तो खत्म करो, अच्छाइयां हमने की हैं तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करो कि अल्लाह इस नए साल में आगे और भी ज्यादा हमें नेकियां करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों इस मुलाकात में मैं आपके सामने एक दो बातें अर्ज करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि ये आपकी जामे मस्जिद जो मैंगलोर की बहुत बड़ी मस्जिद है, इस मस्जिद के अंदर बहुत सारे अखराजात हैं, इसकी जरूरियात हैं, इसके तकाजे हैं, इसका मेंटेनेंस है और बहुत सारी जरूरियात है जो तामीरात से ताल्लुक रखती हैं। इस मौके पर मैं आप हज़रात से गुजारिश करता हूँ कि मस्जिदों के लिए हमेशा ताउन करने के लिए अपने हाथ को खोले रखो, ये परमानेंट अकाउंट में जाने वाला है जो क़यामत के दिन हमें काम आने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारी नेकियों को कबूल फरमाए। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि इस मस्जिद के लिए दिल खोल करके ताउन करें, हर आपकी सखावत और फैयादी से जो भी अल्लाह तबारक व तआला से तौफीक देता है, मेरे भाइयों इस मस्जिद के लिए ताउन करें, जिम्मेदारान से मिले, और इस वक्त भी जो आपको ताउन करने के लिए कलेक्शन के लिए जो निज़ाम बनाया गया होगा उसके जरिए से आप हज़रात अपना ताउन पहुँचाइए, अल्लाह तबारक व तआला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। उसके साथ साथ दूसरी बात जो मुझे अर्ज करनी है वो ये है कि इस कोरोना महामारी के मौके पर पिछले कई महीनों से और अभी भी सिलसिला जारी है, अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने गुनाहों से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। सारी मुसीबतें बुराइयां बलाएं ये सब के सब हमारे गुनाहों का नतीजा है, हमारे करतूत का नतीजा है। आपको मालूम होगा ऐसी बीमारियां जो जान लेने वाली तबाही वाली बीमारियां हिलाकत वाली बीमारियां क्यों आती हैं, क्यों आती है बताइए? इसलिए आती है कि दुनिया के अंदर फहाशी बेहयाई जिनाकारी बदकारी आम हो जाती है। अल्लाह के नबी ने साफ फरमाया था कि जिस किसी कौम के अंदर
बदकारी जिनाकारी बहुत ज्यादा फैल जाती है, उसके अंदर ताउन की बीमारी आती है और ऐसी ऐसी बीमारियां पैदा होती हैं जो बिल्कुल नई नई बीमारियां होती हैं, जिसका नाम दुनिया में किसी ने नहीं सुना है। ऐसी ऐसी बीमारियां जन्म लेती हैं। भला बताइए, किसी ने 100 साल पहले, किसी ने 50 साल पहले, 70 साल पहले इस बीमारी का नाम सुना था, इस वबा का नाम सुना था? जाहिर है कि नहीं सुना था। और ऐसी वबा, ऐसी बीमारी जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया, कोई मशरिक मगरिब शिमाल जुनूब बाकी नहीं बचा, सब के सब अल्लाह तबारक व तआला की भेजे हुए इस वबा की लपेट में आ गए, सब मुतासिर हो गया, बिजनेस, दीन, ईमान, अकीदा जाने चली गई, बीमारियां बढ़ गई और पूरा निजाम दुनिया का दरहम बरहम हो गया। तो इस मौके पर अल्लाह तबारक व तआला दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हर तरह से बुराइयों से बचने की तौफीक अता फरमाए। सोशल मीडिया के जरिए से बहुत सारी बुराइयां आम की जा रही हैं, मुसलमानों के दरमियान दूसरे फैलाने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह ताला हमें, खासतौर पर हमारी नई नस्ल को, जवानों को, जवान भाइयों को, बहनों को हर तरह से फाहिशी बेहयाई से बचने की तौफीक अता फरमाए, आमीन रब्बिल आलमीन। तीसरी बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला जितने भी हमारे बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला आजिल अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें शिफाए कामिला आजिल अता फरमाए, अपनी रहमत से सारी बीमारियों को दूर कर दे। जिन हमारे अइज़ा अकारिब, हमारे मोमिन मुसलमान भाइयों की वफात हो गई है, अल्लाह तबारक व तआला उनकी मगफिरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमा दे, उन्हें अपनी रहमतों में जगह अता फरमाए, उनके पीछे जो लोग दुनिया में जिंदा हैं उन्हें सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह तबारक व तआला इस कोरोना महामारी की वजह से, इस वबा की वजह से बहुत सारे लोगों का कारोबार, बिजनेस और उनकी मुलाजमत, उनके जॉब्स मुतासिर हो गए हैं, वो खाने पीने के भी मुहताज हो गए हैं, ऐसे हालात भी आ गए हैं। ऐ अल्लाह तबारक व तआला लोगों की मईशत दुरुस्त कर दे, उनके कारोबार को संवार दे, ऐ अल्लाह उनकी रोजियों को फिर से, रोजियों का फिर से इंतजाम फरमा दे, ऐ अल्लाह तबारक व तआला उनकी रोजियों में बरकत अता फरमा, ऐ अल्लाह तबारक व तआला। आखिरी बात यह है कि अल्लाह जो भी मुसीबतें आती हैं दुनिया में हमारे गुनाहों की वजह से आती हैं, हम अल्लाह तबारक व तआला तेरी बारगाह में हाथ उठा करके दुआ करते हैं कि अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा दे और हमें अपने से तौबा करने की तौफीक अता फरमा, मगफिरत फरमा दे हमारी। मेरे भाइयों, हमें रोने की जरूरत है, गिड़गिड़ाने की जरूरत है, अल्लाह तबारक व तआला से गिरिया करने की जरूरत है। ये मुसीबतें नहीं टलेंगी, ये कोरोना हमारे टेक्निकल और मेडिकल सिस्टम से हम अगर टालना चाहेंगे तो नहीं टलेगा। याद रखो, बलाएं मुसीबतें अल्लाह की तरफ से आती हैं, जो सबब है, जो वजह है, जो काज है, कारण है, उसे दूर करने की जरूरत है ताकि अल्लाह तबारक व तआला रहम करके हमारी मुसीबतों को उठा ले। अब्बास रजी अल्लाह तआला ने कहा था, अब्बास चचा, अब्बास जो अल्लाह के नबी के चचा हैं, अब्बास, उन्होंने कहा था, मा नज़ला बलाउन इल्ला बिज़म्बिन व मा नुज़िला इल्ला बितौबा। दुनिया में जो मुसीबतें उतरती हैं, जो भी मुसीबतें उतरती हैं, सब गुनाहों की वजह से उतरती हैं, और जो भी मुसीबत उठाई जाती है, खत्म की जाती है, वो तौबे, तौबा के जरिए से उठाई जाती है। इसलिए हमें चाहिए कि हम तौबा करें, रुजू करें, अल्लाह की तरफ पलटे, अल्लाह तबारक व तआला के दीन की तरफ आए और दुनिया परस्ती छोड़ करके दीन को अपनी जिंदगी का लायक अमल बना ले, अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने के रास्तों पर चले, नाराजगी के कामों से अपने आप को बचाएं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।